अलहमदिल्ल उबीआलमीन उस्लाद वसलाम सदल्बिया इबुलमरसली फ़ाउलबिल्लमिन शैफ़न इसमिल दीन इस्लाम की रौशन तलीमत में जिस तरह जिंदगी में दूसरों के साथ भलाई से पेश आने दूसरों, दूसरों का भला करने सोचने, सोचने और इनके हकूक का ख्याल रखने का दर्श मिलता है।, है इसी तरह दुनिया, दुनिया से चले जाने वाले मरहूम मुसलमानों के साथ भी भलाई का दर्श मिलता है ये इस्लाम की रोशन तालीमत का हुसन है मुसलमान अपने माँ बाप बहन भाई अजीज और वीगर मुसलमानों के लिए इनकी जिंदगी में और इंतकाल के बाद दुआ मफरत और सवाब के जरिए वक्तन फवक्तन इनके साथ भलाई का मामला करते हैं। सवाब इस्लाम की एक ऐसी बेहतरीन, बेहतरीन खूबी है।, है जिसकी, जिसकी बदौलत जिसे जिसे को भी अज़र मिलता है और मरहूमीन जो फौत होने वाले हैं जो इंतकाल कर चुके हैं उनको भी इसकी बरकत से अदाब कबर से निजात और राहत और सुकून मिलता है कुरान पाक में भी मुसलमानों का अपने लिए और अपने से पहले वाले मुसलमानों के लिए बख्शिश की दुआ करने दुआ का जिक्र मौजूद है, है। चुनाचे पारा नंबर की आयत नंबर दस में अल्लाह फिर इखानी الذين سبقونا بالإيمان तर्जमा और तफसीर मुख्तसर समान फरमाते हैं कि वो जो, जो इनके बाद आए अर्ज करते हैं ऐ हमारे रब, रब हमें बख्श दे और हमारे भाइयों को भी बख्श दे जो, हम जो हमसे, हमसे पहले ईमान लाए इसी तरह प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद فرمایا के जिंदों का हदिया यानी, यानी तोहफा मुर्दों के लिए दुआए मगफिरत दौए करना है शोबुल ईमान की हदीस पाक है जी एक हदीस पाक में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप की तरफ से नफली खैरात करके इनके साथ भलाई करने की तरगीब दिलाई है चुनाचे अल्लाह पाक के आखिरी नबी मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब, जब तुम, तुम में से कोई कुछ नफल, नफल खैरात करे तो चाहिए, तो चाहिए कि इसे अपने, अपने माँ मा, बाप की तरफ, तरफ से करे कि इसका सवाब इन्हें मिलेगा और इसके यानी खैरात करने वाले के सवाब में कोई कमी भी नहीं आएगी ये भी ईमान की हदीस पाक में मौजूद है तो कुरान पाक और हदीस पाक से इसाले सवाब का जायज बल्कि मुस्तहब होना साबित होता और ये भी मालूम होता है कि इसा, इसाले इसाले सवाब इसाले करने, करने के मुख्तलिफ तरीके, तरीके, तरीके हैं, है। जिन पर मुसलमान जमाना क़दीम से अमल करते आ रहे हैं आइए सवाब के मुख्तलिफ तरीके भी सुनते हैं मसलन बगैर माल खर्च किए साले सवाब के जो तरीके हैं वो भी समाज फरमा लीजिए उनमें नंबर एक जिंदा और मुर्दा सब के लिए बख्शिश की दुआ करना नंबर दो नमाज पढ़ना नंबर तीन रोजा रखना नंबर चार एत करना करके तो इनका साले सब फौसला को पहुंचा सकते जा हैं इसी तरह कुरानी पाक, पाक, पाक की तिलावत, तिलावत करना मसल सूरह यासीन पढ़ लीजिए सूरह मुल्क है सूरह फातिहा है आयतुल कुर्सी है सूरह इखलास है वगैरह या पूरा कुरानी पाक ही पढ़ लीजिए और इसका साले सब कर सकते हैं नंबर 6 जिक्र करना मसलन कलमा तयबा पढ़िए सुभान अल्लाह अकबर वगैरह का जिक्र कीजिए इसका साले सब कर लीजिए इसी तरह पढ़कर भी साले स्वाब किया जा सकता है नंबर दिया है आपने तो उस दर्श का भी जो अज़र मिला वो साले स्वाब कर सकते हैं बयान कीजिए बयान कर सकते हैं तो बयान का साले साल स्वाब भी किया जा सकता है इसी तरह किसी को नेकी की दावत दी है तो बुराई से मना किया है उसका भी सवाब पूछाया जा सकता है नमाज फजर के लिए जगाइए तो जो नमाज फजर के लिए जागेगा उसको भी अजर मिलेगा आपको भी मिलेगा और उसका भी साले सवाब आप आगे पहुंचा सकते हैं अददीनी किताब का मुताला कीजिए इसका भी सारे सवाब पहुंचा सकते हैं دینی कामों के लिए इंفرادی कोशिश वगैरह यानी हर नेक काम का ईसाले सवाब कर सकते हैं इसके ऊपर आपको को कोई माल खर्च नहीं करना पड़ेगा और माल खर्च करने के जरिए ईसाले सवाब भी किया जा सकता है उसके जरिए क्या है मसलन, मसलन इसाले इसाले की नियत से सदका खैरात कर दीजिए इसी तरह हज करना, करना ये इसके ऊपर खर्चा होता तो तो के भी किया जा सकता है तो हज का किताबें खरीद कर दे दीजिए उसको आपने किताबें दिलाई हैं तो वो पढ़ेगा इसके जरिए से आगे आगे सिलसिला दीन फैलता जाएगा ये भी एक जरिया है माल खर्च करके साले सवाब करने का ये नियत ये कर लीजिए इसका जो सवाब मुझे मिले मैं अपने वालिदैन को बहन भाई जिसको भी आप चाहते हैं उसको साल सवाब जाता रहेगा कुब रसायल खरीद कर उनको तकसीम कीजिए और इसका स्वाब आगे पहुंचाते जाइए इसी तरह किसी बीमार का इलाज करवा दीजिए अगर कोई बीमार है तो उसकी जिम्मेदारी किसी गरीब को राशन दे दीजिए कपड़े दिला दीजिए और या किसी की जायज जरूरत पूरी कर दीजिए ये भी साले स्वाब है उसके ऊपर जो अजर मिले जो स्वाब मिले वो आप आगे साले स्वाब कर सकते हैं पानी का नल लगवा दीजिए कहीं कहीं मोटर लगवा दीजिए मस्जिद बनवा दीजिए मदरसा बना दीजिए जामिया वगैरह बनवाना या इनकी तामीरात में हिस्सा लेना ये भी एक माल खर्च करके साले साब करने के जरिए में शामिल है मुसलमानों को खाना खिलाना वगैरह ये भी यानी कि साले साब किया जा सकता है इसके ऊपर माल खर्च कीजिए और इसके जरिए से भी आप इसाले कर सकते हैं तो सवाब कब करना चाहिए सवाब किसी भी वक्त कर सकते हैं और, और कोई दिन या, दिन या दिन कोई वक्त, वक्त खास करके भी कर सकते हैं, हैं। जबकि इसे, इसे फर्ज या वाजिब न समझते हो। ठीक है जी जैसे हमारे, हमारे यहाँ तीजा दसवां ती चालीसवाँ बरसी ग्यारहवीं शरीफ बार बार है बारहवीं शरीफ है योम सिद्दीक अकबर है योम फरूक आजम है योम स्मान गली है योम मौला अली है हसनैन के रीमा रदी अल्लाह तीगर बुजुर्गान दीन के जो उर्स वगैरह के मौका पर इसल किया जाता है तो ये बिल्कुल जायज़ है और बेहतरीन अमल है तो इन ये कुरान हदीस के आन मुताबिक है शरीयत ने इसके से मना नहीं किया अल्लाह पाक हमें इस्लाम की रोशन तालीमत पर अमल करते हुए बुजुर्गान दीन और अपने मर के लिए खूब खूब साले स्वब करने की तोफ़ी अतः फ़रमाए आमीन बिजाही नबीमिन साल वसल्लम